तुम्हें खबर ही नहीं कि इंतजार कितना था, ये दिल तुम्हारे लिए बेकरार कितना था। बहुत अच्छे। बस एक तू नहीं रोया वगर न देख लिया, ये शहर मेरे लिए सोगवार कितना था। रो कर उठता रोते रोते सो जाता, काश वो संग दिल मेरे जैसा हो जाता। और तेरे ख्याल में कुछ ऐसे गुम रहा बरसों, मैं अपने आप से भी मिल नहीं सका बरसों। और कहीं वो जायका तहलील ही न हो जाए, मैं उससे मिल के किसी से नहीं मिला बरसों। और मारा मारा फिरता वो भी गलियों में, उसका चैन करार भी अक्सर खो जाता। काश वो संग दिल मेरे जैसा हो जाता। और एक पैकरे जमाल में उलझा हुआ हूँ मैं, सुलझे हुए सवाल में उलझा हुआ हूँ मैं। तूने कहा था चांद है बिल्कुल मेरी तरह, अब तक उसी मिसाल में उलझा हुआ हूँ मैं। और हम क्यों कैस मियाँ कहलाते सहरा के, वो मिल जाता काम हमारा हो जाता। काश वो संग दिल मेरे जैसा हो जाता। और गमों के साए बहुत हैं मगर खुशी कम है, मैं जिस जगह रहता हूँ उस घर में रोशनी कम है। दुआ करो कि मेरी उम्र और बढ़ जाए, है भूलना भी उसे और जिंदगी कम है। और ना ये आंसू है न दीपक है न कतरा कोई, कौन आकर मेरी पलकों पे ठहर जाता है। मैं यहाँ रात को सीने से लगा लेता हूँ, चांद उस घर की हवेली में उतर जाता है। और उसके पाँव मेरी जाने भी उठते, मेरा हर रास्ता उसके घर को जाता। काश वो संग दिल मेरे जैसा हो जाता, रो कर उठता रोते रोते। बहुत अच्छी।